आदमी ने अचानक एक छींक मारी, पर छींक के साथ बाहर निकला एक मांसाखोर कीड़ा। उसने नाक से एक और कीड़ा निकाला, सोचा मारकर सब खत्म हो गया, मगर तभी उसके चेहरे पर कीड़े रेंगने लगे। असल में वो मोबाइल चला रहा था, बिना किसी सुरक्षा के। बस कुछ ही पल में वो पूरा आदमी कीड़ों का शिकार बन गया। लेकिन कीड़े यहीं नहीं रुके। अब वो एक कपल के रूम में घुस गए। जैसे ही उन्होंने देखा, वो डर के मारे बाहर भागे। होटल में भगदड़ मच गई और एक छोटी बच्ची पीछे छूट गई। लेकिन तभी एक आदमी ने उसे देखा और गोद में उठाकर भागा। सिक्योरिटी की मदद से सब लोग सेफ रूम में पहुंचे, पर दीवार फट गई और फिर कीड़े अंदर घुस आए। आखिर में एक बुजुर्ग ने फायर थ्रोअर से हमला किया। तभी